माशाल्लाह सुभान अल्लाह, बहुत प्यारी रेसिपी आपसे शेयर करेंगे, मज़ा आ जाएगा बनाने का। हमने लेग पीस जो बनाने रोस्ट करेंगे इनको बाद में। माशाल्लाह बहुत प्यारी रेसिपी है, बहुत मज़ा आएगा बनाने का। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। बिग फूड सीखे में खुशामदीद। अल्लाह ताला आपको खुश रखे, जहाँ की खुश रहें। जो बीमार अल्लाह ताला उन्हें शिफा दे। शुरू करते हैं आज की रेसिपी, किस तरह से बनाएंगे आप लोग गौर से देखें। सबसे पहले मैं आपसे शेयर करूँगी, लेग पीस मैंने लिए, इनको अच्छी तरह से मैंने वॉश कर लिया है। वॉश करके मैंने टोकरी में डाला है ताकि पानी इसका अच्छी तरह से खुश्क होना चाहिए। फिर हमने फोक की मदद से इस तरह सारे लेग पीसों को इस तरह हमने सुराख से करने, होल बनाने सारों में 3-4 बार हम लाजमी करेंगे ताकि अच्छी तरह से हमने इस हारों को कर लिया है। तो पानी लेना है हमने, सबसे पहले पानी डालेंगे हम बड़े से बर्तन में। खुला सा बर्तन हमें चाहिए। इन 4 किलो लेग पीस हैं। तो ये देखिए हमने साथ लेमन जूस डाला है, तकरीबन 5 लेमन जूस में हमने निकाले, लेमन की रस निकाल के डाली है। बहुत मज़ा आएगा, बहुत प्यारी रेसिपी है, बहुत आसान तरीके से बनाएंगे, रोस्ट करेंगे। तकरीबन मैं 2 चम्मच भर के नमक डालिए, एक और डालूंगी। अच्छी तरह सबसे पहले मिक्स करना है। नमक अच्छी तरह से इसमें घुलना चाहिए, क्योंकि जब आप नीचे डाल देंगे लेग पीस तो सारा नमक नीचे बैठा रहो। इस तरह मिक्स अच्छी तरह पहले कर लें हाथ की मदद से। सारे इसमें डाल देते हैं, सारे को ऊपर नीचे अच्छी तरह से करके मैंने ओवरनाइट रखना है। माशाल्लाह ये देखिए मैं सारी ऐड कर दी, अच्छी तरह से मिक्स करूँगी। जो हमारे चैनल पर न्यू है सब्सक्राइब कर दिया करें, लाइक किया करें, शेयर किया करें। जिसे नहीं पता उसे भी पता चल जाए। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर किया करें। अच्छी तरह से मैंने मिक्स कर लिया है। पानी थोड़ा सा कम है, थोड़ा सा पानी मैं और ऐड करूँगी, क्योंकि पानी लेग पीस के ऊपर तक होना चाहिए, इनको डूबा होना चाहिए। माशाल्लाह ये देखिए अच्छी तरह से मैंने उलट पुलट कर लिया है। ये देखिए मैंने इसको ओवरनाइट रखा था। माशाल्लाह मैं इस तरह निकाल के बड़ी सी हमने कढ़ाई ली है, उसमें डालेंगे। ये देखिए ये पानी सारा हमने ज़ाया कर देना, अब गिरा देंगे। ये भी हम चूल्हे पे रखते हैं। तकरीबन मैंने 80% इनको पकाना है। उसके बाद फिर आगे शेयर करूँगी क्या करना है। 15 मिनट तक मैंने इनको पकाया मीडियम आंच पे। माशाल्लाह ये देखिए मैंने दूध लिया है। ये जो मैं मसाला रोस्ट वाला ले रही हूँ, मैंने इसको दूध में घोलना है। दूध डाला है, तकरीबन मैंने 1.5 पाव के करीब दूध लिया है। आप अपने हिसाब से मसाला कम और तेज़ कर सकते हैं। मैं 4 चम्मच भर भर के डाल ली है। अच्छी तरह से मिक्स करूँगी। मिक्स करना इसका बहुत ज़रूरी है, बहुत मज़ा आता है। इस तरह बनाएं और खाएं। माशाल्लाह ये देखिए इस हल्की सी इसके मसाले के ऊपर लेयर आए कि इतनी ज़्यादा नहीं है, पतली पतली लेयर आए कि मोटापन इसका नहीं आता है। तेल को हमने गरम कर लिया, मीडियम आंच रखी है नीचे, इतनी तेज़ आंच नहीं हमने रखी है, मीडियम आंच पे ही। कोई मसाला इसका उतरता नहीं है। माशाल्लाह बहुत मज़ा आता है। ये चिकन आप रोस्ट करें, लेग पीस इस तरह, माशाल्लाह मज़ा आता है बनाने का भी और खाने का भी। जो भी हमारे चैनल पर न्यू है सब्सक्राइब किया करें, लाइक किया करें, शेयर किया करें। जिसे नहीं पता उसे भी पता चल जाए। बेल को भी प्रेस कर दिया करें। ये देखिए आसानी से उलट पुलट हो जाती हैं। इस तरह तकरीबन मैंने 3-4 मिनट इनको पकाया है। बहुत मज़ा आया, बहुत प्यारी रेसिपी है, बहुत मज़े की तैयार होती है। इस तरह आप रोस्ट करें चिकन को, क्योंकि 80% तो मैं पहले इसको पका चुकी हूँ। ये देखिए हम निकाल लेंगे अभी। थोड़े थोड़े करके हमने डालने, ज़्यादा नहीं है। एक ही बार हमने कढ़ाई को फुल नहीं करना है, क्योंकि अगर आप बैलेंस नहीं रखेंगे तो चिपक जाते हैं साथ। इस तरह मसाला नहीं उतरेगा, थोड़े थोड़े करके हम डालेंगे। बहुत मज़ा आया बनाने का माशाल्लाह। सबसे पहले तो आँखों को पसंद आती है चीज़, अगर आँखों को अच्छी लगेगी तो खाने का भी दिल करता है कि हमने क्या चीज़ बनाई है, क्या नहीं बनाई है, पता चल जाता है। ज़ायक़ा इसका होना। ये देखें नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। खुदा हाफिज़।